तो गाइज वेलकम बैक हो चुका है आपको एकदम ब्रांड न्यू किचन ब्लॉग के अंदर। तो गाइज आज मम्मी बना रही है बेसन वाला दूध, जो कि कोल्ड कफ और गले खराब में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है। तो आओ चलता है मम्मी के पास कि कैसे बनता है बेसन वाला दूध। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं बेसन का दूध। जैसे ही आजकल वेदर चेंज हो रहा है, तो ऐसे में कोल्ड की प्रॉब्लम बहुत हो रही है, कफ़ की प्रॉब्लम बहुत हो रही है, और ये दूध हमें बहुत फ़ायदा करता है हमारे कफ़ को दूर करने में। कोल्ड को भी, गले में जो खराश होती है उससे भी हमें इसमें रिलीफ मिलता है। तो मेरे बेटे को कोल्ड हो रखा है, तो मैं इसके लिए बना रही हूँ बेसन का दूध। तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर किया जाए। और ये बहुत आराम देता है पीने में। रात को इसको पीने के बाद पानी नहीं पीना होता, ये ध्यान रखिए आप। तो हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले दूध। जैसे कि हमने बोला बेसन का दूध, तो इसके लिए बेसन और दूध तो चाहिए ही। थोड़ी हमें शुगर चाहिए। ये हमने देसी खांड ली है। आप कोई भी मीठा यूज कर सकते हैं इसमें, मिश्री, खांड, चीनी, कुछ भी। थोड़े बादाम हमें चाहिए, और थोड़ी सी हमें पिसी हुई ये काली मिर्च है, तो ये हमें थोड़ी पिसी हुई काली मिर्च डालनी है। और इसके लिए हमें थोड़ा सा देसी घी चाहिए। तो क्वांटिटी आप हर चीज़ की अपने अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकते हैं। इसमें कोई ऐसी फिक्स क्वांटिटी नहीं होती, बस बेसिकली आपको बेसन का दूध बनाना होता है। ये गर्म होता है बेसन। तो बनाना हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन को हम रखेंगे गैस पे, और गैस ऑन कर दी है हमने। अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे देसी घी। घी की क्वांटिटी भी आप अकॉर्डिंगली ज़्यादा या कम कर सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। अगर घी जिसको नहीं खाना है, कम खाना है, तो आप उसके लिए ज़्यादा या कम क्वांटिटी रख सकते हैं। ये बिल्कुल सूखा, हल्का, बिल्कुल थोड़े से, बिल्कुल लिटिल उसमें घी में भी आप इसको यूज कर सकते हैं। और घी में अब आप डालेंगे बेसन। जैसे हम हलवे के लिए बेसन भूनते हैं, ऐसे ही हमने इसको भूनना है। मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो थोड़ा क्वांटिटी घी की ज़्यादा है। ये मेरे को घी थोड़ा ज़्यादा लग रहा है बेसन के अकॉर्डिंग। हम थोड़ा सा इसमें बेसन और ऐड कर लेंगे। अब हम इसको थोड़ा लाल होने तक भून लेंगे। जैसे हम हलवे के लिए भूनते हैं, बिल्कुल सेम ऐसे ही आपको भूनना है। अब जब तक हमारा बेसन भुन रहा है, तब तक हम अपने बादाम को थोड़ा कूट लेते हैं। दरदरा उनको कूटना है। हम जो अदरक कूटने वाली हमारी जो होती है, उसमें ही हम इसको कूट के तैयार कर लेंगे। आप मिक्सी में भी इनको दरदरा कर सकते हैं। तो हमारे पास क्वांटिटी थोड़ी कम है बादामों की डालने के लिए, थोड़े डालने हैं हमने। तो हम इसमें कूटने वाले हैं, इसको कूट देंगे। जब तक हमारा बेसन भुन रहा है, हम बीच बीच में बेसन को हिलाते रहेंगे, जिससे जल ना जाए। गैस हमने सिम पे की हुई है, जिससे कि हमारा बेसन जल ना जाए, क्योंकि हम साइड बाय साइड अदर बादाम वगैरह भी कूट रहे हैं ना। तो हम बेसन को भूनने के लिए सिम गैस पे रखेंगे अभी, जब तक हम दूसरे काम कर रहे हैं। बीच बीच में हम इसको तेज़ भी कर सकते हैं। बिल्कुल आपको हलवे वाले बेसन की तरह इसको भूनना है। और हमने बादाम कूट के दरदरे तैयार कर लेते हैं, और हम इसी स्टेज पे इनको डाल देंगे। ज़्यादा हमने भूनने के बाद नहीं डालना है, क्योंकि बादाम भी भूनने के बाद थोड़ा गर्म इनकी तासीर हो जाती है, तो ये हमें और फ़ायदा करेंगे। तो हम बेसन भूनते हुए इन बादाम को डाल लेंगे, बिल्कुल इसी स्टेज पे, बाद में नहीं डालने हैं। जब बेसन का थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए, तभी हमने डाल लेनी है। और इसी स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें काली मिर्च। ये हमने 3-4 पिंच के आसपास काली मिर्च डाल ली है। और हम गैस को थोड़ा मीडियम फ्लेम पे करके इसको भून लेते हैं। देखिए ये कितने अच्छे से भुना जा रहा है। और इसको भून के हम इसमें थोड़ा इसको हल्का ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे। बिल्कुल हमने लाल इसको नहीं करना है, थोड़ा ब्राउन होने तक ही हमने इसको भूनना है। देखिए हमारा बेसन जो है वो हल्का ब्राउन हो गया है। बिल्कुल ऐसा ही हमने इसको करना है। इसी स्टेज पे हम शुगर इसमें ऐड कर देंगे। देसी वाली खांड आप यूज करेंगे तो ज़्यादा बेटर होती है, ये हेल्थ के भी लिए बेनिफिशियल होती है। और चीनी जो होती है वो हमारी हेल्थ के लिए ज़्यादा अच्छी नहीं होती, तो हम तो सभी चीज़ों में देसी खांड यूज़ करते हैं। आप देखिए आपको क्या मीठा इसमें ऐड करना है। इसके जो बेनिफिट्स है वो कम नहीं होंगे, बट
जो चीनी है वो आजकल कहा जा रहा है कि बहुत हेल्दी नहीं होती, तो हम देसी खांड यूज करते हैं। तो अब हमने इसको भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। पहले हम थोड़ा सा डालेंगे जिससे लम्ब ना बन जाए। थोड़ा थोड़ा हम इसमें ऐड करके इसको, जैसे हलवे में पानी हम ऐड करते हैं ऐसे ही इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड करते रहेंगे। हमारे लम्स नहीं बनने चाहिए बेसन के। अगर हम इसमें एकदम से सारा दूध ऐड कर देते हैं तो हमारे बेसन में जो है लम्स पड़ जाते हैं, और जो हमने वो बिल्कुल भी उनको ख़त्म करना फिर मुश्किल हो जाता है। तो हम थोड़ा दूध और ऐड कर देंगे। हमने सारा दूध ऐड कर दिया है। तब हम इसको चलाएंगे और इसका थोड़ा थिक होने तक हम इसको पकाएंगे। थोड़ा सा दूध और हम इसमें ऐड करेंगे। मेरे को थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, आप अपने अकॉर्डिंग इसको गाढ़ा और पतला कैसा भी बना सकते हैं। इसी कोई ऐसी ये नहीं होता है कि आपको गाढ़ा ही बनाना है, पतला बनाना है। इसकी जो इंग्रेडिएंट है वो भी आप ज़्यादा और कम यूज कर सकते हैं। जैसे आप घी कम यूज कर सकते हैं, शुगर कम यूज कर सकते हैं। फिर बेसन और बादाम और काली मिर्च तो आपको देखो ऐड करनी ही पड़ेगी, बट आप इसमें मीठा और घी थोड़ा कम ज़्यादा यूज कर सकते हैं जैसा आपको चाहिए। अब हम इसको पकाएंगे। और ये जैसे हमारे गले में खराश होती है, गला दुखता है, कफ़ हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, तो इसमें बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है ये वाला दूध। आप इसको पी के सोएंगे तो आपको खुद ही रिलीफ होगा कि सुबह आपको बहुत अच्छा लग रहा है। ये रात में ही पिया जाता है। इसको पीने के बाद आप पानी वगैरह कुछ नहीं पी सकते। बेसिकली आप इसको पी के मुँह ढक के लेटेंगे थोड़ी देर, तो वो ज़्यादा बेटर है आपके लिए। बहुत से लोग तो मुँह ढक के नहीं सो पाते हैं, बट आप ऐसे भी ले सकते हैं इसको, और ये आपको काफ़ी आराम देगा। इसको हम थोड़ा थिक होने तक पका देंगे। देखिए हमारा दूध पकते हुए 2-3 मिनट हो गई है और ये थोड़ा थिक हो गया है। और इसमें बादाम वगैरह आपको दिखाई दे रहे हैं, आपको ऐसे ही डालने हैं ये। और हाँ, ये घी में ही डालने हैं। मैंने पहले भी आपको बताया वीडियो में, जब हम बेसन को भून रहे होते हैं तभी हमने घी और काली मिर्च उसमें भूनते हुए, जिससे बादाम भी भुन जाए और उनकी थोड़ी तासीर गर्म हो जाए। देखिए बिल्कुल ऐसा ही हमें पसंद है, और ये बेसिकली ऐसा ही बनाया जाता है। ना ज़्यादा लिक्विड होता है और ना ज़्यादा गाढ़ा होता है, बिल्कुल यही वाली इसकी कंसिस्टेंसी रहती है। बस आप इसको पी के और सो जाइए, और 2-3 दिन आप इसको पियेंगे तो आपका जो जुकाम है, जो आपका गला दुखना है, जो आपको ठंड लग जाती है, वो आपकी छूमंतर हो जाएगी। तो चलिए हम इसको सर्व करते हैं। अब ये बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो देखिए हमारा ये बेसन वाला दूध है जो ये बन के बिल्कुल रेडी है। इसमें देखिए बादाम आपको कुटे हुए दिख रहे होंगे, और ये इतना ही लिक्विड होना चाहिए जिससे हमारे गले को आराम दे सके। ये मैंने अधिराज को कल भी दिया था, और आज मैंने सोचा इसकी वीडियो आपके साथ शेयर की जाए, जिससे आप लोग भी इसका बेनिफिट ले पाए। और ये आराम उसको, मतलब अभी इसकी स्टार्टिंग थी, थोड़ा गला दुख रहा था, कोल्ड हो रहा था हल्का हल्का, तो उसको काफ़ी रिलीफ मिला है। आप भी इसको देखिए, यूज़ करिए, बनाइए, खाइए, और हमें कमेंट कीजिए आपको कैसा लगा। और आप हमारी वीडियो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए हमारे चैनल को। थैंक यू।